मध्य प्रदेश में पिछले 24 घंटों के दौरान भोपाल, इंदौर, उज्जैन, नर्मदापुरम, ग्वालियर, सागर, जबलपुर एवं शहडोल संभाग के जिलों के अधिकतर स्थानों पर बरसात हुई। वहीं चंबल व रीवा संभाग के कुछ स्थानों पर बरसात हुई। मध्य प्रदेश में आने वाले 24 घंटों के दौरान भी कई जिलों में बारिश की संभावना है। मध्य प्रदेश के मौसम की जानकारी के लिए इस वीडियो को पूरा देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, घंटी के निशान को दबाएं ताकि रोजाना मध्य प्रदेश के मौसम से जुड़ी हुई वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाए। किसान भाइयों, मध्य प्रदेश में मानसून की एंट्री हो चुकी है और मानसून की एंट्री होने के बाद लगभग सभी जिलों में बादल छाए रहने या कई जिलों में अति भारी बरसात की संभावना है और कई जिलों में बोनी प्रारंभ हो चुकी है। पिछले 24 घंटों के दौरान भी जबलपुर, शहडोल, सागर, ग्वालियर, नर्मदापुरम, उज्जैन, भोपाल आदि जिलों में बरसात हुई व चंबल व रीवा संभाग के कुछ स्थानों पर बरसात हुई। बात करें आने वाले समय में मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में, तो सागर, नर्मदापुरम, शहडोल, रीवा, भोपाल, उज्जैन, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर व चंबल संभाग के जिलों में अधिकांश स्थानों पर भारी बरसात या गरज चमक के साथ बौछारें गिर सकती है। वहीं सागर, नरसिंहपुर, बालाघाट, देवास, धार, गुना व उज्जैन जिलों में कहीं कहीं पर अति भारी वर्षा की संभावना है। दमोह, जबलपुर, शहडोल, उमरिया, कटनी, अनूपपुर, सिवनी, छिंदवाड़ा, मंडला, रायसेन, विदिशा, भोपाल, सीहोर, शाजापुर, आगर, राजगढ़ जिलों में भारी वर्षा एवं गरज चमक की संभावना है और कई कई स्थानों पर बरसात हो सकती है। यानी कि अगले 24 घंटों के दौरान मध्य प्रदेश के लगभग सभी जिलों में भारी से अति भारी या गरज चमक के साथ कम बरसात की संभावना है। मध्य प्रदेश में मानसून छाया हुआ है और 2 से 3 दिन के अंतराल लगातार इन जिलों में बारिश की संभावना बन रही है और बादल छाए रह सकते हैं। आज भी बरसात दिन में देखने को मिली है। बीते 24 घंटों के दौरान भी प्रदेश के अधिकतर जिलों में बरसात हुई है और अगले 24 घंटों के दौरान भी मध्य प्रदेश के अधिकतर जिलों में बरसात की संभावना है। आप मध्य प्रदेश में कहाँ रहते हैं? कमेंट अवश्य करें। इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।